बाइक पे ब्रेक मारने से स्क्वीकिंग साउंड क्यों आती है? बारिश के सीजन में बाइक के ब्रेक से स्क्वीकिंग और ब्रेक फुट पे से क्रैकिंग नॉइस आना काफी कॉमन है। मेन कल्प्रिट है यहाँ पानी। एज मॉइस्चर से हमारा पूरा ब्रेकिंग सिस्टम ड्राई और रस्टी सा हो जाता है, जिससे कि हल्की ब्रेक प्रेस करने पे भी हमें स्क्वीकिंग साउंड आती है। और जो हमारे ब्रेक प्रेस करने पे क्रैकलिंग साउंड आती है, दैट इज ड्यू टू दिस ब्रेक कैलिपर पिन, जिससे कि जब हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो बाइक के ब्रेक पैड्स इस पिन से रब होके वो आवाज करते हैं। अब इनको फिक्स करना बहुत ईजी है, 2 सिंपल स्टेप्स में। अब पहले स्टेप में तुम्हें बाइक को 4 से 5 किलोमीटर राइड करना है एंड जेंटल टू हल्की सी हार्श ब्रेकिंग अप्लाई करनी है इन अ प्रोग्रेसिव मैनर। अब इससे डिस्क प्लेट्स और ब्रेक पैड्स में जो रस्ट की लेयर होगी वो अपने आप फ्रिक्शन से हट जाएगी, विच विल लीड टू अ लेस स्क्वीकी ब्रेकिंग सिस्टम। सेकंड स्टेप में ब्रेक पेडल की क्रैकलिंग साउंड हटाने के लिए पहले हम हटाएंगे लॉकिंग पिन, फिर कैलिपर पिन निकाल के उसको करेंगे साफ, देन अप्लाई करेंगे हाई टेम्परेचर कैलिपर ग्रीस, देन करेंगे सब रिसेंबल एंड डन। अब ये सब करने के बाद भी स्क्वीकिंग और क्रैकलिंग साउंड ना जाए तो मे बी इट्स टाइम टू चेंज द ब्रेक पैड्स या फिर एक प्रॉपर कैलिपर चेक करने की जरूरत है। राइट सेफ एंड सी यू इन नेक्स्ट वन। वीडियो लाइक कर दो।